नमस्कार भारत सुपर फास्ट चानल वर हार्दिक स्वागत राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी समाज महाराष्ट्र प्रदेश सचिवपदी जोगिंदर खुसर उर्फ सोनू पंजाबी यांची नियुक्ती करण्यात आली याबाबत आपण सविस्तर वृत्त पाहूया राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार यांच्या आशीर्वादाने आणि राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीचे महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष तथा जनसंपदा मंत्री नामदार जयंत पाटील यांच्या आदेशानुसार आणि राष्ट्रवादी शीख सेलचे प्रदेश प्रमुख सरदार जनरल गाडीवाले तसेच राष्ट्रवादीचे प्रदेश महासचिव भरत गोंगोत्री राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीचे प्रदेश महासचिव हरकिरण कौर धामी यांच्या मार्गदर्शनाखाली जोगिंदर सिंग खुसर सोनू पंजाबी यांची राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी शीख सेलच्या महाराष्ट्र प्रदेश सचिवपदी नियुक्ती करण्यात आली असून राष्ट्रवादीच्या हरण किरण हरकिरण कौर धामी आणि प्रदेश महासचिव भरत गंगोत्री यांच्या हस्ते महासचिव भरत गंगोत्री यांच्या जनसंपर्क कार्यालय उल्हासनगर झाला यावेळी राष्ट्रवादीच्या शीख सेच्या प्रदेश सचिवपदी जोगिंदर सिंग खुसर सोनू पंजाबी यांची नियुक्ती झाल्याबद्दल प्रदेश महासचिव हरकिरण कौर धामी व प्रदेश महासचिव

को तो हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूँगी और चाहूँगी कि जैसे उन्होंने इतने सालों से थोड़ी देर पहले उनसे बात कर रही थी कि उन्होंने वार्ड अध्यक्ष से शुरू किया था जो भी व्यक्ति पक्ष के साथ ईमानदारी से इंडिविजुअल लेवल पे ग्राउंड लेवल पे पहले दिन से काम करता है तो उसकी जो मेहनत है वो जरूर रंग लाती है तो आज उनको प्रदेश के ऊपर पूरे महाराष्ट्र की ज़िम्मेदारी सिख सेल की सौंपी गई है तो ढेर सारी उनको बधाइयाँ राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष के साथ जुड़े हमारे साथ जुड़े सरदार बलबीर सिंह जी की अध्यक्षता के साथ जुड़े गंगोत्री जी के नेतृत्व में जिन्होंने काम किया वो आज कामयाबी की शिखर और बुलंदियाँ छू रहे हैं प्रदेश पे जाना एक बहुत बड़ी अपने आप में उपलब्धि होती है तो हम जैसे सोनू पंजाबी जी ने उल्हासनगर शहर में पक्ष के लिए काम किया पक्ष के साथ बहुत सारे लोग जोड़े ईमानदारी के साथ हमारे साथ काम किया वैसे ही हम चाहेंगे कि वो प्रदेश लेवल पे भी जो आदरणीय जयंत पाटिल साहब ने आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष हमारे सिख सेल के जरनेल सिंह जी ने हमारे उल्लासनगर के सिख सहदी अध्यक्ष सरदार बलबीर सिंह जी ने जो भी उनसे आशा जताई है हम प्रदेश लेवल पे वो पूरी सिख कम्युनिटी को एक जगह इकट्ठा करें ताकि आने वाले आ, जो महानगर पालिका के चुनाव हैं और 2024 के विधानसभा चुनाव हैं उसमें हम भारी बहुमत के साथ विजय प्राप्त कर सकें एक बार फिर से सोनू को तो ढेर सारी शुभकामनाएं धन्यवाद